पता था तुम्हें अच्छी लगेगी। अनुज यार कितना टाइम लेते हो रेडी होने में? शादी में नहीं जाना है किसी के, जल्दी आओ। क्या हुआ? वो मॉस्किटो पेलन की स्मेल से एलर्जी है। अनुज, प्रोफेसर सर नीचे बुला रहे, जल्दी आ। आया, मैं आता हूँ। इधर। हाँ, जैसा कि आप सूंघ सकते हैं वो कोशिश करेगा हर टाइम अच्छा स्मेल करे। क्लू नंबर 2।